Click the subscribe button and press the bell icon and more updates. वेलकम बैक फ्रेंड्स, नेटवर्किंग गुरुजी चैनल में आपको बहुत स्वागत है। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं वो है पैरेट ओएस को कैसे पेन ड्राइव के थ्रू बूटेबल क्रिएट करते हैं। तो आज हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। सो देखिए, इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो बाद में आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं। एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। सो देखिए, पैरेट ओएस को हम लोग इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं पहले से एक ट्यूटोरियल क्रिएट करके रखा हूँ इसके ऊपर। तो देखिए, मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक पे मैं उसका लिंक दे दूंगा। आप लोग चाहेंगे तो आप जाके एक बार चेक भी कर सकते हैं जो पैरेट ओएस को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं VMware एंड वर्चुअल बॉक्स। अगर आप लोग ने अभी तक भी नेटवर्किंग गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए एंड प्रेस द बेल आइकन एंड मोर अपडेट्स। अगर मेरा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल कर रही है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करिए, तब भी मुझे पता चलती है मेरा वीडियो आप लोग के लिए कितना हेल्पफुल करती है। एंड मेरे चैनल में आप पहले से सब्सक्राइब है, थैंक यू सो मच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग कैसे पेन ड्राइव के थ्रू बूटेबल क्रिएट करते हैं पैरेट ओएस को। तो चलिए, सो हम लोग लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं। देन इसके बाद यहाँ पर जो फर्स्ट जो हम लोग देखेंगे जो पैरेट ओएस को बूटेबल क्रिएट करने के लिए फर्स्ट जो हम लोग को चाहिए 8 GB पेन ड्राइव, नहीं तो 16 GB का आपके पास एक पेन ड्राइव होना चाहिए, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। तो चलिए कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप मैं दिखाता हूँ। तो चलिए पहले मैं आप लोग को मैं दिखा देता हूँ जो पैरेट ओएस को कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो देखिए, ये है पैरेट ओएस का ऑफिशियल वेबसाइट। सो देखिए, मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक पे मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप लोग चाहेंगे तो डाउनलोड कर सकते हैं। एंड पैरेट ओएस का जो लेटेस्ट वर्जन है वो है 4.6 वर्जन। सो आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए कैसे हम लोग पैरेट ओएस को डाउनलोड करेंगे। तो देखिए, ये है डाउनलोड का प्रोसेस। अदरवाइज ऊपर में देखिए बहुत सारा टैब आपके सामने दिखाई दे रही है। देन यहाँ पर भी एक डाउनलोड का ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रही है। जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर होम एडिशन, सिक्योरिटी एडिशन एंड अदर एडिशन भी यहाँ पर ऑप्शन है। सो देखिए, अगर आप होम एडिशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बेटर ऑप्शन रहेगा सिक्योरिटी ऑप्शन को आप यूज़ करिए, बहुत ही अच्छा है। तो इसके लिए यहाँ पर हम लोग सिक्योरिटी एडिशन को डाउनलोड करेंगे। तो चलिए सिक्योरिटी एडिशन में हम लोग क्लिक करते हैं। देन इसके बाद यहाँ पर जो देखिए पैरेट सिक्योरिटी 4.6 वर्जन। सो देखिए, आप देख सकते हैं पैरेट ओएस बहुत ही यूज़फुल है, काली लिनक्स के जैसा ही है टोटल। देन इसके बाद यहाँ पर जो देखिए पैरेट ओएस का बहुत सारा वर्जन है। सो देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं पैरेट सिक्योरिटी वर्जन, KDE एडिशन एंड सिक्योरिटी एडिशन। सो देखिए, यहाँ पर ये जो दोनों हैं तो ये दोनों को हम लोग नहीं करेंगे। हम लोग जो करेंगे यहाँ पर इसको जो पैरेट सिक्योरिटी, यहाँ पर आप लाइव भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्टली पेन ड्राइव के थ्रू, नहीं तो DVD में बांध करके भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए पहले आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। जो हम लोग यहाँ पर डाउनलोड करेंगे वो है पैरेट सिक्योरिटी, जो ये वाला वर्जन। सो देखिए, ये इसका जो फॉर्मेट है ये ISO फॉर्मेट में है एंड इसका जो साइज़ है 4 GB का साइज़ है टोटल। देन यहाँ पर डाउनलोड करने में देखिए बहुत सारा ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रही है। तो देखिए, आपको जो मर्जी है आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, तो मैं इसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक पे मैं दे दूंगा। तो चलिए, देन इसके बाद मैं इसको डाउनलोड नहीं करूंगी। तो देखिए, मेरे पास पहले से डाउनलोड करके रखा है। सो देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पैरेट सिक्योरिटी जो लेटेस्ट वर्जन है 4.6 वर्जन। देन इसके बाद हम लोग पेन ड्राइव को बूटेबल क्रिएट करेंगे। सो देखिए, पेन ड्राइव को बूटेबल क्रिएट करने के लिए आपके पास 4 GB नहीं तो 16 GB का पेन ड्राइव होना चाहिए। तो देखिए, मेरे सिस्टम में पहले से 16 GB का पेन ड्राइव अटैच करके रखा हूँ। तो चलिए, अगर आपका पेन ड्राइव में कुछ भी डेटा वगैरह है तो आप बैकअप ले लीजिए, तो बेटर ऑप्शन रहेगा। तो चलिए पेन ड्राइव को कैसे बूटेबल करते हैं तो देखते हैं।
तो देखिए पेन ड्राइव को बूटेबल क्रिएट करने के लिए तो देखिए ये एक वेबसाइट है जो देखिए फ्लैश। सो देखिए तो मैं इसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं दे दूंगा, आप लोग चाहेंगे तो डाउनलोड कर सकते हैं। देन इसके बाद यहाँ पर जो देखिए डाउनलोड फॉर द विंडोज़, ये आपके सिस्टम में जो भी विंडोज़ हैं उसी हिसाब से ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेती है। सो देखिए अगर आप विंडोज 7 यूज़ कर रहे हैं ठीक है, नहीं तो 8.1 नहीं तो विंडोज 10 जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसी हिसाब से ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। देन इसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड फॉर द विंडोज़, तो देखिए इसमें आप क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए आपको ऑप्शन बोलेगा। जो डाउनलोड करने के लिए जो ऑप्शन आएगा, जो सॉफ्टवेयर का साइज़ है वो 75 MB का है। जस्ट यहाँ पर आपको 75 MB डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने ये जैसा ऑप्शन आ जाएगा जो देखिए। देन इसके बाद जब ये आपका ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस वेरी सिंपल है, जैसे हम लोग कोई भी नॉर्मल सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं उसी तरह ही है। जस्ट फॉर नेक्स्ट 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 में आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके सिस्टम में भी डेस्कटॉप में ये शॉर्टकट आइकन आ जाएगा। देन इसके बाद पहले आपको पेन ड्राइव को अटैच करके रखना पड़ेगा। देन इसके बाद मैं इसको ओपन करता हूँ, तो चलिए तो देखिए मेरा ये ओपन हो चुका है। देन इसके बाद यहाँ पर जो देखिए तीनों ऑप्शन है। सो देखिए मेरा जो पेन ड्राइव है ये ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट कर लिया है। सो देखिए देन इसके बाद यहाँ पर जो देखिए सिलेक्ट इमेज, जस्ट यहाँ पर सिलेक्ट इमेज में आपको क्लिक करना पड़ेगा। सिलेक्ट इमेज में आप क्लिक करेंगे तो देन मेरा ये फाइल डेस्कटॉप में पड़ा हुआ है जो इसका ISO फाइल है। जस्ट यहाँ पर हम लोग ISO फाइल को डेस्कटॉप में जाने के बाद सिलेक्ट करके ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखिए मेरा ISO फाइल सिलेक्ट हो गया। देन मेरा पेन ड्राइव भी सिलेक्ट हो गया है। देन इसके बाद फ्लैश, सो देखिए जस्ट यहाँ पर आपको फ्लैश में क्लिक करना पड़ेगा। फ्लैश में क्लिक करने के बाद यहाँ पर येस एंड नो का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस में क्लिक करना पड़ेगा। सो देखिए येस में आप क्लिक करने के बाद ये तुरंत ये स्टार्ट हो जाएगा। जो देखिए ये स्टार्ट होने में थोड़ा सा टाइमिंग लगती है, तो देखिए ये स्टार्ट हो चुका है। सो देखिए ये टोटल कंप्लीट होने में लगभग 15 से 20 मिनट्स लग सकती है। सो मेरा पेन ड्राइव कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट आ जाने के बाद आपका ये टोटल एक मैसेज आ जाएगा, मैसेज में सक्सेसफुली दिखाएगा। सो ये टोटल हो जाती है पेन ड्राइव का कैसे हम लोग बूटेबल क्रिएट करते हैं। देन इसके बाद मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं पैरेटोएस का एंड इसका भी लिंक मैं दे दूंगा आप लोग के लिए। आप लोग दोनों को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप यूज कर सकते हैं पैरेटोएस। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो हम लोग कैसे पैरेटोएस को बूटेबल क्रिएट करते हैं। अगर आपको बूटेबल क्रिएट के टाइम में कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, कुछ भी एरर आ रही है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए रिप्लाई कर दूंगी। एंड इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए एंड लाइक करना ना भूलिए। सो देखिए अगर आप लोग ने अभी तक भी नेटवर्किंग गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगा तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो आने वाले दिन में हम लोग और भी एडवांस टू एडवांस नेटवर्किंग ट्यूटोरियल में आप लोग के लिए लेके आ जाऊंगी। सो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिए एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए दोस्तों वगैरह में। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।